called me bad boy. She called me bad boy. वेलकम बैक टू माय न्यू यूट्यूब वीडियो। तो गाइस आज के ब्लॉग में हम जा रहे हैं हमारी हबीबी का टायर चेंज करने और आज हम लोग जाने वाले प्लांट्स लेने, तब झाड़ लेने जा रहे हैं आज हम लोग। तो हम लोग जा सकते पहले झाड़ लेने जा रहे हैं, तो हम लोग टायर लेने जाएंगे। और गाइस आज के ब्लॉग में आपको बहुत मज़ा आएगा कि आज हम टायर चेंज करने में टाइम पे हम लोग आज बॉर्डर भी मारेंगे, तो मैं आपको दिखाऊँगा अगर हो पाया तो बॉर्न आउट। तो चलो पहले झाड़ वाले किधर चलते हैं। वेलकम बैक टू माय न्यू यूट्यूब वीडियो। तो गाइस आज के ब्लॉग में हम जा रहे हैं हमारी हबीबी का टायर चेंज करने और आज हम लोग जाने वाले प्लांट्स लेने, तब झाड़ लेने जा रहे हैं आज हम लोग। तो हम लोग जा सकते पहले झाड़ लेने जा रहे हैं, तो हम लोग टायर लेने जाएंगे। और गाइस आज के ब्लॉग में आपको बहुत मज़ा आएगा कि आज हम टायर चेंज करने में टाइम पे हम लोग आज बॉर्डर भी मारेंगे, तो मैं आपको दिखाऊँगा अगर हो पाया तो बॉर्न आउट। तो चलो पहले झाड़ वाले किधर चलते हैं। Close till I get up, time is barely. चुके हैं झाड़ वाले अंकल के घर। तो देखो चलो इतने सारे झाड़ है, पूरा लाइन से उतना दूर से लेके यहाँ तक, तो फूल का झाड़। अब पर गुलाब का झाड़ है ना। हाँ वो झाड़ देखो कितना अलग है, उस पर ना येलो कलर का डॉट है झाड़ के ऊपर। तो देखो गाइस कितने सारे फ्लावर, लेकिन मुझे ऐसा बहुत अच्छा लगता है, अलग टाइप का फ्लावर। ये गाइस इसका हार बनता है, जो आप घर में हार लगाते हो ना, वो इसका ये इधर भी ये अलग है, ये भी गाइस अलग है। ये सारे लाइन सारे खाली फ्लावर्स के प्लांट है नीचे जो भी है ना, और इस आगे भी बहुत सारे गाइस। देखो मैं जूम आउट करूँगा तो मैंने ये वहाँ तक देखो, लास्ट उधर तक है, सोचो। और मैं यहाँ से दूर से शूट कर रहा हूँ, देख सकते हो अभी पूरा। और जो ऊपर ऐसा अलग टाइप का प्लांट है, देखो ये कितना मस्त है, ये भी मेरे को बहुत अच्छा लगा। पीछे भी गाइस बहुत अच्छे प्लांट्स और ये हैंगिंग प्लांट्स भी जो बहुत पसंद है। अपन कौन सा ले रहे पप्पा? नहीं इधर नहीं गाइस अभी हम उधर छुई मुई झाड़ देख लेते हैं। गाइस ये झाड़ देखो कितना अलग है, इसका फ्लावर को मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। तो देखो गाइस कैसा अंकल, ये फूल है ना। हाँ ना अलग टाइप का गाइस। जो झाड़ हमें चाहिए तो झाड़ हमें मिला नहीं, अब हम दूसरा झाड़ देखते हैं। चलो हम लोग का भी चाहिए था शनि का झाड़, समी का सॉरी। तब हम लोग आगे देखते हैं, जहाँ मैं आपको दिखाता हूँ बहुत दूर है, दूर का आगे ही है। तो उधर हम लोग चलते हैं। चलो मैं पप्पा देखो कैसा आ रहा है, धक्का मार के। चलो चलते हैं। प्लांट्स दिखा देता है लाइन से, जो लाइन से कितना देखो लकड़ी लग रहा है कितना, और असली है। देख रहे हो केले का आगे मिल जाएगा। इधर केले का झाड़ भी है और समी का। पप्पा तुलसी का झाड़, पप्पा तुलसी का झाड़। नहीं तुलसी का बना। चलो गाइस आगे देखो गाइस, ये रोज़ का झाड़ है, शायद से इधर है गाइस, देखते हैं। अलग टाइप का झाड़ है, अगर शोपीस है ना, तो उगता है क्या? उगता है सब झाड़? ये सब असली है, शो पीस नाम बोलते हैं। अच्छा रियल फ्लावर है, तो प्लास्टिक टाइप का लग रहा है, मत जिनकी रियल है, कैक्टस टाइप है गाइस। देखो कितना अलग है गाइस, देखो पूरा फेक लग रहा है कि ऐसा लकड़ी प्लास्टिक का, पर एकदम रियल है। कौन सा? ये लक्ष्मी कमल और ये विष्णु कमल है गाइस। ये कितने का? 180 रुपये का एक पीस। हाँ गाइस एक पीस 80 रुपये का है, 180। कितना मस्त है गाइस, देखो झाड़। कौन सा वाला है? सब वही 180 वाला ये सब। नहीं नाम क्या है वो सब? बाकी दो इसमें लक्ष्मी और विष्णु है, बाकी शौकीरंज बोलते हैं। शौकीरंज हाँ। क्या बोलते हैं ये जिब्रा प्लांट बोलते हैं। जिब्रा प्लांट गाइस, ये जिब्रा प्लांट बोलते हैं इसको। और अंकल ये कौन सा झाड़ है? ये वाले हाँ 100 पीस का झाड़ बोलते हैं। प्लांट्स है, कलर कितना यूनिक है, देखो एकदम ब्लैक कलर। ये हैंगिंग प्लांट्स, इधर भी अलग प्लांट्स है, इधर भी देखते हैं। क्या आप
गाइस ये झाड़ देखो, ये कितना मस्त लग रहा है गाइस। सबको शोपीस झाड़ बोलते हैं, पर ये सब ओरिजिनल है तो ऐसा खाली बोलते हैं। पापा हैंगिंग झाड़ देखो ना, एक लेने का। गाइस देखो इधर भी ये सब गाइस, कुछ फ्लावर देखो अब तक उग रहे हैं, उगेंगे मतलब। इधर देखो गाइस, मेरे इधर भी नीचे कितना मस्त है, ये वाला भी कितना मस्त है। बहुत सभी झाड़ गाइस बहुत मस्त है, देख सकते हो आप लोग। झाड़ देख रहे हैं अभी, ये कितना? 100 रुपीज़ का गाइस। देने का भाव बोल रहा हूँ, कितने में दे दे। तो गाइस अभी मेरे पापा कुछ ये वाला प्लांट ले रहे हैं और हम लोग शमी का झाड़ देखने जा रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, आप लोग को वॉइस अच्छे से आ रहा होगा गाइस। आज देखो गाइस, पापा ये है शमी का झाड़। तो देखो गाइस ये शमी का झाड़, इधर आ गाइस। ये कुछ शमी का झाड़ और वो केले का झाड़ हमारा उधर। तो गाइस अब हम वो वाला झाड़ ले रहे हैं, अब हम लोग केले का झाड़ ले रहे हैं इधर। ये वाला ना पप्पा, हम लोग गाइस केले का झाड़ ले रहे हैं। चलो, और मिट्टी रुकना है। केले का झाड़ और एक शमी का झाड़ लिए जो छोटा वाला है, ये तो अभी हम लोग झाड़ लिए। अभी हम लोग मट्टी भी लिए, अंकल थैली लेने गए हैं। चलो अभी हम लेते हैं। हमारे प्लांट्स भी आ गए, हो गया अभी अपा घर पे क्या टायर वाले किधर प्लांट्स ले चुके हैं, जो एक केले का झाड़ है और एक शमी का झाड़ है, और मिट्टी भी ले लिया है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं टायर वाले की इधर। चलो तो चलो अभी हम टायर वाले की इधर जाएंगे और न्यू टायर खरीदेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. टायर वाला की शॉप पे आज किधर पीछे सीएट का। तो गाइस शायद से हम लोग कोशिश करेंगे बोनट वाले की इधर बहुत ज़्यादा है। चलो अभी हम ट्राई मारते हैं। चलो तो फिर हम लोग टायर देखते हैं कि कौन सा लेने का हम लोग को। इधर होगा सुपर टायर, कौन सा टायर का जैसे कुछ टायर है, या ऑफ रोडिंग टायर है ना। हाँ सीएट का भी अच्छा है। ग्रिप का दूसरा नहीं है क्या? दूसरा नहीं। और इधर हम लोग कुछ 3 टायर देख रहे हैं इधर। दूसरा है चौड़े में वैसे ऐसे ऑटो का टायर है पप्पा, ये ऑटो का टायर रहेगा ना। नहीं रे बाबा, क्यों स्कूटी में लगेगा क्या पप्पा? स्कूटी में लगेगा सब लगेगा, उसका ही टायर है। चलो गाइस हम लोग ये लगा लेते हैं, लगा देगा क्या टायर नहीं लगा के। चलो अब हम लोग शायद से कौन सा टायर, ये मोटा है मुझे लोग भी। अरे 3 साल वाला वारंटी किधर चलो गाइस ये वाला टायर शायद से देख रहे हैं। चलो देखते हैं कौन सा लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। चलो गाइस अभी शायद से मोनोट होता है तो करते हैं हम लोग। चले हल्का सा मोनोट करते गाइस, पर उसमें धुआं निकलने वाला नहीं है कि तो मिट्टी है। तो अभी चलो ट्राई करते हैं। I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. The side, I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and doubt on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions. I don't what you digits, I mean it, I'm staying inside. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. मेरे बाउलेट के ऊपर धुआं निकला नहीं उतना, क्योंकि इधर गाइस मिट्टी था। अभी मैं इधर टायर निकल चुका है, हमारे दिखाता टायर निकल चुके हैं। चलो चलो लोगों क्या है तुम्हारा 10 मिनट का काम, मगर आपको तो अपना काम देखो गाइस पड़ता है ना। इस पर हमारा अब मैं निकला हूँ, मैं पूरा बाउलेट टायर घस चुका है पूरा हमारा। इधर उधर जाऊँ, मैंने अपने हाथ से मुलायम हाथ से कलर किया था, पूरा मेरा काम इतना मस्त। अपना टायर का है नहीं रे बाबा, अपना टायर
मैं आपको दिखाता हूँ अभी हम दूसरा टायर कौन सा लगा रहे हैं। इधर टायर निकल रहा है, देख सकते हैं आप लोग। अरे मेरा बबुआ टायर, पप्पा पुल घर में भी निकाल सकता है ऐसा? हाँ ग्रीस नहीं डाला उसमें, केमिकल क्यों डाला? लिक्विड डालो, पंचर नहीं आना मांगता इसके। हाँ घर पे लेके जाने का है। पप्पा अपना टायर है वो वाला किधर है? नहीं वो अपना टायर नहीं। हाँ गाइस अपना हमारा टायर उधर है, हमारा टायर गाइस। अभी वाला टायर भी हम लोग आते हैं हमारे रिम में एक्सेस के। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हैं इधर हमारे टायर पे तो अभी ब्रश से साबन लग रहा था, साबन वाला पाली देख सकते हैं। अभी अंकल लगा रहे हैं हमारे अच्छी तरीके से। अभी हमारे गाड़ी के रिम में लगा रहे हैं। अंकल संभाल के, ख़राब ना हो जाए हमारा रिम, अच्छे से लगाओ कि टायर निकलना जाए चालू गाड़ी में अच्छे से। पप्पा टायर ऐसे ही चपटा ही रहेगा। अरे अंकल ज़्यादा कूदो मत, पप्पा संभाल के बोलो अंकल को। अरे गाइस मेरे को तो बहुत डर लग रहा है हमारे रिम ख़राब ना हो जाए। एक्सेस हो गई तो वीगो टायर फिट हो रहा है। वीगो का रिम बड़ा है और हमारा थोड़ा सा साइज में छोटा है। इस तरह इसमें हवा भर चुका टायर में, देख सकते हो आप लोग। हवा निकल रहा है, टायर फिट हो रहा है। पीछे वाले बच्चे सबको पता है। हाँ देखो गाइस टायर। चलो मैं अभी आपसे लगाने के बाद मिलता हूँ। टायर भी लग गया, मैंने पहले पेमेंट भी कर दिया तो आपको दिखाता हूँ टायर कैसा। और अभी अपा किधर चल रहे हैं? पेट्रोल डालते। अभी चलो अभी हम लोग पेट्रोल डालते हैं। अभी हम लोग चलते हैं, पेट्रोल भरा लेते हैं पहले अभी भी के अंदर, फिर हम लोग आगे मिलते हैं आपसे। मालूम नहीं क्या हो गया, अभी भी का ना हवा पूरा कम हो गया पीछे का टायर का, और टायर मेरा ट्रबल से आ गया मालूम। चलो अभी हम लोग सामने जाते हैं जहाँ से हमने अभी टायर लगाया था। मालूम नहीं क्या इशू आ गया टायर में। चलो चलते हैं, मालूम नहीं क्या हो गया इशू भाई। अभी जस्ट आपके सामने टायर लगा और देखो ये हो गया। पेट्रोल पंप पे गए, पेट्रोल भरा है और वहाँ से यहाँ रहते। चलो तो सबसे चलते हैं फास्ट। चलो चलो रोड क्रॉस। देखो उधर मेरा पप्पा सामने है उस तरफ। चलो देखते क्या सीन हो गया है। हो गया कोई बात नहीं, यही हुआ। हाँ अच्छा ना, मैंने बोला कि टायर वैसा क्यों लग रहा है। देखते गए चलो क्या इशू है। हाँ तो दूसरे का इसमें डाल दिया था। वॉल का इशू था, ठीक कर रहे हैं अंकल अभी उधर। चुका है, खाली एक ही इशू था कि जो वीगो का जो हमने दिखाया था उसका वॉल हमारे में लगा दिया और उसका वॉल चेंज मतलब एक्सचेंज कर दिया उसने गलती से। तो उसमें वॉल लगा चुका है पहले वाला। तो अभी हम लोग जा रहे हैं। पापा अभी अपन किधर जाएंगे? तो चलो गाइस अभी हम लोग डीमार्ट जा रहे हैं, आपको दिखाते गाइस। व्लॉग आपको गाइस कैसा लगता है मेरा बताया करो। और गाइस बहुत खतरनाक पोपट हुआ हमारा, अब भी टाइम लगा के गाइस हमारा इशू। हम लोग सोचे क्या हो गया, पंचर का क्या, पर अच्छा पंचर कुछ हुआ नहीं। चलो अभी हम लोग डीमार्ट में चलते हैं। डीमार्ट से जा रहे तो बहुत गर्दी है, ये गर्दी देख हम लोग निकल रहे हैं। किधर लाइन लगा मैं आपको दिखाता हूँ। इतना गर्दी है डीमार्ट के अंदर भर के, इसलिए हम लोग नहीं जा रहे।
इधर लाइन लगाया गाइस अंदर जाने के लिए। कौन जाएगा? सामान लेने लगा था हम लोग, खाली 1-2 आइटम लेने का था, उसके लिए हम लोग जा रहे थे। छोटा वो रास्ता पे काम चल रहा था इसलिए थोड़ा गाँव टाइप रास्ता है। पूरे रास्ते पर गाइस खड्डा है इधर, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो कार से सड़ रहे पीछे, पूरा गाड़ी के ऊपर पूरा घास सूख चुका है। देखो क्या सोने का बाइक, सोने का हमें सोने की बाइक मिल चुकी है गाइस। चाहिए लगा तो बताना मुझे कमेंट में, मैं आपको सोने की बाइक ला के दे दूँगा। फ्री है, चाहिए फ्री है, ले लो, खाली कमेंट में लिख देना और चैनल पे सब्सक्राइब कर देना। ये टारगेट है, गिव अवे कर रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करो, 100 सब्सक्राइबर हो रहा है। और नीचे अच्छा सा कमेंट करो, वीडियो शेयर करो और लाइक करो। चलो ऑफ रोडिंग। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. पहुंच चुके हैं, पहले क्या मतलब घर पर पहुंच चुके हैं। हमें मैं एक हाथ से गाड़ी चला रहा हूँ और एक हाथ से अभी भी को पार्क कर रहा हूँ। बिल्कुल कर देता हूँ नाम अच्छी तरीके से। चलो बस बिल्डिंग में मिलते हैं। पहुंच चुके हैं। आप लोग बताना मुझे आज का व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा। और गाइस आज के व्लॉग में खाली इतना ही था। आज हमने हबीबी में जो गाइस बॉलट मारा था वो इतने अच्छी तरीके से आने की वजह से ना गिल्ली मिट्टी थी, इसको तो हो नहीं पाया। तो चलो आप लोग बताना आप लोगों को आज का व्लॉग कैसा लगा। और गाइस 3-4 दिन से वीडियो क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि मेरा तबीयत ख़राब था, इसको तो वीडियो अपलोड नहीं हो पा रहे थे और नेट का भी इशू था गाइस। तो चलो आप लोग को वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय, साइनिंग आउट।